पीओके के लिए फिर से धुआंधार अटैक हुआ। भारत के अटैक के सामने पाकिस्तान की बोलती बंद हो गई। और आप संयोग देखिए कि जब भारत पाकिस्तान को पीट रहा था, उसी वक्त पीओके में पाकिस्तानी फौज को 1971 याद दिलाया जा रहा था। बीते 4-5 महीनों में पीओके के लिए भारत कम से कम 10 चढ़ाइयां पाकिस्तान पर कर चुका है, वो चाहे न्यूयॉर्क में हो, लंदन में हो या नई दिल्ली में हो। और नोट करने वाली बात यह है कि जब जब भारत बोलता है, उसकी गूंज पीओके में भी उठने लगती है। क्या पीओके में भी 1971 जैसा कुछ होने वाला है? पीओके में पाकिस्तान का सरेंडर कब होने वाला है? सब कुछ देखिए इस खास रिपोर्ट में। हिमालय की गोद में बहने वाली किशन गंगा नदी के दूसरे तरफ की धरती यानी पीओके। यहां पर कुछ तो बहुत गहरा चल रहा है, जिसकी गूंज बहुत तेज सुनाई देने लगी है। Pakistan continues to illegally occupy the territory of Jammu and Kashmir, which it must vacate. पीओके में पाकिस्तानी दुकान पर ताला। पिछली दफा हमने ताले लगाए हैं, अगली दफा क्या होगा? हम किसी भिखारी की तरह नहीं निकले हैं, हम अपने हुकूक लेने निकले हैं। कितने जालिम लोग हो तुम, कितने जालिम हो, अपनी जुल्म और अपनी हैसियत पे गौर करें कि आप कितने जालिम लोग हैं। कल ये अवाम का समंदर जब आपकी तरफ रुख करेगा, इंशाअल्लाह फिर तुम्हारे पेंट पतलून पूछताछ में रहेंगे और तुम पंजाब में जाकर छुपने की जगह तुम्हें नहीं मिलेगी इंशाअल्लाह। पीओके में पाकिस्तानी वर्दीधारी कैसे कैसे जुल्म ढा रहे हैं, देखिए। एक विरोध प्रदर्शन के दौरान एक शख्स को इतना मारा गया कि उसकी हालत अधमरी जैसी हो गई। कुछ वर्दीधारी जब इसे लाश की तरह घसीटकर किनारे ले जाने लगे, तो दूसरे वर्दीधारी लाश पर भी लाठी लेकर टूट पड़े। मामला था सिर्फ बिजली पानी का। 2025 में भी पीओके के लोग बिजली पानी के लिए जान देने को मजबूर हैं। चाहे सड़कें रोकनी पड़े, चाहे जाम लगाना पड़े या जान ही क्यों न देनी पड़े, पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर में बिजली पानी के लिए जो भी कीमत देनी पड़े वो कम है। हर 5 दिन के बाद 20 मिनट के लिए पानी आता है और बच्चों के पेपर से बहुत डिस्टर्बेंस है और ना कोई कपड़े इस्त्री करने होते हैं, ना पीने का पानी है, ना हम अपने कपड़े धो सकते हैं, ना वाकई यूज़ के लिए पानी है, कुछ भी नहीं है। बिजली भी तो बिल्कुल है भी नहीं। शुरू रमज़ान से हमारे पास ना पानी है ना बिजली है। आज पूरा 20-25 दिन हो रहे हैं, तो हम बगैर पानी और बगैर बिजली के बैठे हुए हैं। तो मजबूरन हमें इस तरह का ये कदम उठाना पड़ा। क्या करें यार, मजबूरी है इंसान का। जयशंकर 4 महीने में 3 बार बोले। यूएन में भारत का डेलीगेशन 2 महीने में 3 बार बोला। 2024 में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह 3 बार बोले। 2025 में आर्मी चीफ भी बोले। ये सब एक ही बात बोल रहे हैं कि पीओके फिर से भारत का होगा, पाकिस्तान को पीओके खाली करना होगा। जिस पीओके के ऊपर भारत में एक लंबे अरसे तक खामोशी छाई रही, उसी पीओके का जिक्र जब इतनी बार इतने ऊंचे स्तरों पर बार बार होने लगे, तो इसका मतलब बहुत गहरा है। India is compelled to note that the delegate of Pakistan has yet again resorted to unwarranted remarks on the Indian Union territory of Jammu and Kashmir. Such repeated references neither validate their illegal claims nor justify their state-sponsored cross-border terrorism. Jammu and Kashmir was, is, and will always be an integral part of India. Pakistan continues to illegally occupy the territory of Jammu and Kashmir, which it must vacate. यूनाइटेड नेशंस में भारत जब पाकिस्तान को पीओके खाली करने की नसीहत दे रहा था, उसके चंद घंटे पहले पाकिस्तान के राष्ट्रपति आसिफ अली जरदारी कश्मीर पर कुछ बोलने की कोशिश में बुरी तरह लड़खड़ा रहे थे। हमसे हम मुमलकत है उसी इत्तेहाद, हमें इसकी भी
मौकबा ताकतवर तरक्की याफ्ता। कश्मीर पर जरदारी की जुबान उनके इरादों का साथ इसलिए नहीं दे पा रही थी क्योंकि सिर्फ एक दिन पहले ही पीओके से एक गरजता हुआ अल्टीमेटम आया था जरदारी और शरीफों को पालने वाले फौजी आकाओं के नाम पर। शेर जब जख्मी हो जाता है तो उसके अंदर जुर्रत और खतरनाक बनकर उभरता है शेर। कल ये अवाम का समंदर जब आपकी तरफ रुख करेगा, इंशाअल्लाह फिर तुम्हारे पेंट पतलून पूछताछ में रहेंगे और तुम पंजाब में जाकर छुपने की जगह तुम्हें नहीं मिलेगी इंशाअल्लाह। तुम शराफत की जबान नहीं समझते हो, अब तुम अपनी गोलियां गिन के रखो, सीने हम गिन के रखते हैं। तुम अपनी गोलियां गिन के रखो, सीने हमारे तैयार हैं। तुम्हारी गोलियां खत्म होगी, हमारे सीने खत्म नहीं होंगे इंशाअल्लाह। जान देनी पड़े दोगे, निकलोगे, भागोगे तो नहीं, पीछे तो नहीं हटोगे, इंशाअल्लाह अज़ीज। इस जज्बे के साथ हम इन्हें शिकस्त देंगे। इन हाथों में कुछ और होगा, फिर मुआहदे नहीं होंगे, फिर इन हाथों में कुछ और चीज लहरा कर हम आपके सामने आएंगे, तो फिर इस ताकत का तुम्हारा बाप भी मुकाबला नहीं कर सकेगा इंशाअल्लाह। मैंने 12 कहा है, तुम अगर सिक्योरिटी की ताकत पर डैम बनाना चाहते हो, तुम बनाकर दिखाओ। पाकिस्तानी फौज की हैसियत पीओके में एक बांध बनाने लायक भी नहीं रह गई। बांध के नाम पर पीओके में फौजी जनरलों को 1971 की याद दिलाई जा रही है, जब ढाका में उनकी पतलूनें उतारी गई थीं। जरदारी इसीलिए कांप रहे हैं कि जब जनरल ही नहीं बचने वाले तो क्या पीओके और क्या कश्मीर। लेकिन जरदारी के पीछे आर्मी चीफ बंदूक लगाकर बैठा है, लिहाजा जैसे भी हो कश्मीर पर तो उन्हें बोलना ही पड़ेगा। हम अपने हमसाए मुल्क और आलमी बरादरी के साथ मजबूत ताल्लुक कायम करने की ख्वाहिशमंद है। हम अपने कश्मीरी भाइयों बहनों को हरगिज़ नहीं भूले। दुनिया के हर फोरम पर उनके लिए आवाज़ उठाएंगे। 5th जनरेशन वॉरफेयर एक चैलेंज की सूरत इख्तियार कर गई है। भारत पाकिस्तान को हमेशा मैली आंख से देखता है। हम इन सब को बता देना चाहते हैं कि पाकिस्तान की अवाम और मुसल्लह अफवाज साथ साथ खड़े हैं और इनकी नापाक अज़ाइम को नाकाम बना देंगे इंशाअल्लाह। हम भी मुश्किलात से नहीं घबराते। मुझे उम्मीद है कि हम इन सब अंदरूनी और बैरूनी साजिशों की बावजूद पाकिस्तान की तामीर करते आए हैं और आइंदा भी करते रहेंगे। सच तो यह है कि पाकिस्तान ने सीपैक के नाम पर पीओके की सारी जमीन चीन के हाथों बेच डाली है। चीनी कंपनियां पाकिस्तानी जनरलों की जेबें भर रही हैं और बदले में चीनी कंपनियों को अनाप शनाप ठेके मिल रहे हैं और स्थानीय कश्मीरी अपनी जमीनों से बेदखल किए जा रहे हैं। अगर कहीं कोई काम हो रहा है, किसी जगह में भी, किसी कंपनी का भी, उन कामों को रोक दिया जाए। अगर काम नहीं रोका गया तो पिछली दफा हमने ताले लगाए हैं, अगली दफा क्या होगा, उस सारी बदअमनी की जिम्मेदार वही कंपनी होगी, इंतजामिया होगी और जिम्मेदारान होंगे। इंशाअल्लाह ऐसे ही आपके हुकूक आपको दिलवा कर दम लेंगे इंशाअल्लाह। हम घरों से निकले हैं, अपने हुकूक के लिए निकले हैं। हम किसी से भीख नहीं मांगते, हम किसी भिखारी की तरह नहीं निकले हैं, हम अपने हुकूक लेने निकले हैं। वापस जाना ये किसी के जहन में है तो ये खाम ख्याली होगी। छुपे दरवाजों से जाकर काम करना बंद करें। अगर कोई पकड़ा गया या यहां से हमारे साथी जाकर वहां चले गए तो फिर आपकी खैर नहीं होगी। गिलगित बाल्टिस्तान के डियामर इलाके में पाकिस्तान सिंधु नदी पर एक बांध बना रहा है। इसके लिए करीब 100 मीटर का इलाका डुबा दिया गया है, लेकिन ना तो कश्मीरियों को जमीन का मुआवजा मिला, ना डैम से बनने वाली बिजली मिलेगी।
पाकिस्तान की ऐसी बदनीयतियों के आगे कश्मीरियों के सब्र का बांध फूट पड़ा है। मीरपुर के अंदर 100 किलोमीटर पर पानी भरकर मंगला डैम नाम रखकर वो पंजाब को दे दिया। तो इससे बड़ी बददियानती, बेईमानी और जुल्म और क्या हो सकता है? और इसके खिलाफ पूरा गिलगित बल्तिस्तान खड़ा होगा जनाब। कितने जालिम लोग हो तुम, कितने जालिम हो, अपनी जुल्म और अपनी हैसियत पे गौर करें कि आप कितने जालिम लोग हैं। हमें अपने बच्चों की कुर्बानी देनी पड़ी, हमें जेलों में जाना पड़ा, हमें जो है लंदन से लेकर इस्लामाबाद से लेकर गिलगित चलास तक जो है जलसे करने पड़े। यही हरकतें आप करेंगे तो आपको इस तरह के इज्तिमात का सामना करना पड़ेगा। ये इज्तिमा कल अगर खुदा न खास्ता बिफर गया तो और ज्यादा बड़ा प्रॉब्लम होगा। ये भी कमाल ही है, पिछले कुछ अरसे से जो बात भारत कह रहा है वही बात पीओके दोहरा रहा है। What we are waiting for is the return of the stolen part of Kashmir, which is on the under illegal Pakistani occupation. When that's done, I assure you, Kashmir solved. बेसिक जो लाइफ नेसेसिटीज हैं उनसे हम महरूम हैं। हम गिलगित बल्तिस्तान के लोग, हमारी मत मारी गई थी जो एक मुल्क के साथ हमने इल्हाक कर ली। उन्होंने इस्लाम को भी धोखा दिया है, मुसलमानों को भी धोखा दिया है। तुम्हारा सब छुड़ाएंगे, आजादी लेंगे, मुजफ्फराबाद में, गिलगित बल्तिस्तान में। जयशंकर कहते हैं कि पाकिस्तान पीओके वापस करे, यूएन में भारत का मिशन कहता है कि पाकिस्तान पीओके खाली करे, रक्षा मंत्री कहते हैं कि पीओके बहुत जल्द भारत में खुद ब खुद शामिल हो जाएगा। मामला कुछ यूं लग रहा है मानो भारत का डिप्लोमेटिक मिशन मुजफ्फराबाद और गिलगित बाल्टिस्तान में डेस्क संभाल चुका है। यह तस्वीर याद कीजिए, ज्यादा दिन नहीं हुए, पिछले साल मई के महीने में पीओके से पाकिस्तान का झंडा उतारकर फेंक दिया गया था। तब से आज तक वहां के हालात पाकिस्तान के काबू से बाहर हैं। पाकिस्तान को लगता है कि पीओके में रॉ के एजेंट बैठे हैं, लिहाजा विरोध प्रदर्शनों को दबाने के लिए पाकिस्तान ने स्थानीय लोगों का वेरिफिकेशन शुरू कर दिया है। इस वेरिफिकेशन का मकसद प्रदर्शनकारियों की धरपकड़ है ताकि उन्हें जेल में डालकर फौज के खिलाफ प्रदर्शन रोके जा सकें। ये जो गंद चल रहा है मोहल्लों में वेरिफिकेशन के नाम पर, इस गंद को बंद कर दिया जाए। जिनकी टांगें टूटकर जब तुम्हारे पास आएंगी तुम जरूर बंद करोगे, उससे बेहतर है कि पहले इस गंद को बंद कर दिया जाए। हमें आपकी इस वेरिफिकेशन की कोई जरूरत नहीं है। जब हमारी खुशियों में भी तुम रुकावट बन जाओगे तो फिर इंशाअल्लाह अज़ीज इस दुनिया पर, इस धरती पर, द्यामर के ऊपर तुम्हें भी खुशियां नसीब है नहीं होंगी। अगर उन दिनों में वज़ीर आज़म पाकिस्तान से दस्तखत करवा के माहिदा 2025 का लिखवा कर इस स्टेज पर लाकर हमारे हाथों में दिया जाता है, ठीक है। अगर वो माहिदा हमारे हाथों में नहीं दिया जाता है, अगली दफा तुम अपने माँ बाप की साइन भी करवा कर ले आओ, हम माहिदा कबूल ही नहीं करेंगे। जरूरत नहीं है हमें माहिदों की, हम कोई बेकारी नहीं है। ये दफ्तरें हमारी हैं, ये गाड़ियां भी हमारी हैं, ये जमीन भी हमारी है। ये जमीन और ये गाड़ियां उनके पास जाएंगी जिनकी हैं। तुम्हारी बदमाशियां इंशाअल्लाह अज़ीज तुम्हारे मुंह पर मार देंगे। पीओके में हालात बेकाबू हैं और आज से नहीं, करीब करीब साल भर से। पीओके में बड़ा विस्फोट कभी भी हो सकता है।